નમસ્તે, હું આદર્શ છું. વેલકમ ટુ આદર્શ એજ્યુકેશન સોસાયટી. હેલો ડિયર સ્ટુડન્ટ, હાઉ આર યુ ઓલ? સ્ટેન્ડર્ડ થર્ડ સબ્જેક્ટ ઇંગ્લિશ. ટુડે વી આર ગોઈંગ ટુ સ્ટાર્ટ અવર ન્યુ સેમેસ્ટર, સેમેસ્ટર ટુ. યસ, તો આજ હમે હમારા ન્યુ યુનિટ સે હમારા ન્યુ સેમ સ્ટાર્ટ કરના હૈ. સો ડિયર સ્ટુડન્ટ, લેટ્સ સ્ટાર્ટ યુનિટ 7. સો ડિયર સ્ટુડન્ટ, ડુ યુ નો દેટ ઇઝ અ વેરી વન્ડરફુલ સ્ટોરી ઇન ધીસ યુનિટ? આપકો બહોત મજા આને વાલા હૈ, જિસકા નેમ હૈ રોબિનસન ક્રુસો. યસ, ટુડે વી હેવ ટુ લર્ન ધીસ સ્ટોરી. ધીસ સ્ટોરી ઇઝ વેરી અમેઝિંગ એન્ડ વેરી ઇન્ટરેસ્ટિંગ ઓલ્સો, રાઇટ? આપ જૈસે હી રીડ કરના સ્ટાર્ટ કરો કે આપકો ઇતના મજા આયેગા કે આપકો પૂરી સ્ટોરી રીડ કરને કા મન હો જાયેગા, પતા હૈ? યસ, ઇટ ઇઝ વેરી ઇન્ટરેસ્ટિંગ, રાઇટ? ઓકે, સો ડિયર સ્ટુડન્ટ, જસ્ટ આઈ વોન્ટ ટુ શો યુ સમથિંગ એન્ડ જસ્ટ રિમેમ્બર સમથિંગ, રાઇટ? આપને દેખા હોગા રોબિનસન ક્રુસો કી યે સ્ટોરી એક આઈલેન્ડ કે બારે મેં હૈ. ક્યા આપને આઈલેન્ડ દેખે હૈ? બહોત સારે સ્ટુડન્ટ્સ ને દેખા હોગા યા ફિર નહીં ભી દેખા હોગા, એસા ભી હો સકતા હૈ, રાઇટ? ડોન્ટ વરી, ટુડે વી વિલ ક્રિએટ અ આઈલેન્ડ હિયર એન્ડ જંગલ, રાઇટ? યાની કી એક આઈલેન્ડ હોતા હૈ, વો કહાં પે હોતા હૈ? મોસ્ટ ઓફ આઈલેન્ડ આપને દેખે હોંગે તો વો સમુદ્ર યાની કે સી હોતા હૈ, ઉસકે બીચ મે જો એક માઉન્ટેન જેસા ક્રિએટ હોતા હૈ, વહાં પે એક લેન્ડ બન જાતા હૈ, રાઇટ? યાની છોટા સા વહાં પે માઉન્ટેન હોતા હૈ ઓર થોડી સી પ્લેસ વહાં પે જંગલ જૈસી હોતી હૈ, રાઇટ? ઓકે, તો મોસ્ટ ઓફ આપને દેખે હોંગે જંગલ. સો લેટ્સ લુક ફર્સ્ટ ઓફ ઓલ જંગલ એન્ડ ધેન લેટ્સ લુક આઈલેન્ડ. બચ્ચો, આપને જંગલ તો દેખા હોગા, દેખા હૈ ના જંગલ? યસ, હમને રિયલ જંગલ ભી દેખા હોગા સાસણ મે, રાઇટ? ઓર બહોત સારી મૂવીઝ મે ઓર વિડીયોઝ મે આપને બહોત સારે જંગલ્સ દેખે હોંગે. વહાં પે બહોત સારે એનિમલ્સ હોતે હૈ, ટ્રીઝ હોતે હૈ, ઓર હર એક એનિમલ્સ કી અલગ અલગ ખાસિયતે હોતી હૈ ઓર હર એક કી કંપની ભી હોતી હૈ, રાઇટ? લેકિન આજ જો હમ બાત કરને વાલે હૈ આઈલેન્ડ કે બારે મે, રાઇટ? તો આઈલેન્ડ કૈસા હોતા હૈ, પતા હૈ? સો નાવ ડિયર સ્ટુડન્ટ્સ, હિયર યુ કેન સી હી ઇઝ રોબિનસન ક્રુસો. યસ, હુ ઇઝ લિવિંગ ઇન ધ આઈલેન્ડ. અબ યહાં પે આપ દેખ સકતે હો આઈલેન્ડ મે ટ્રીઝ હોતે હૈ, માઉન્ટેન્સ હોતે હૈ, ઓર કોઈ નહીં હોતા હૈ. તો યહાં પે રોબિનસન ક્રુસો આઈલેન્ડ મે અકેલા રહેતા થા, સિર્ફ રોબિનસન અકેલા રહેતા થા, પતા હૈ? યસ, સો નાવ વી આર સ્ટાર્ટિંગ અવર સ્ટોરી, રાઇટ? ઓકે, રોબિનસન ક્રુસોઝ શિપ હેડ બીન ડિસ્ટ્રોઇડ. રોબિનસન કી શિપ થી જો ડિસ્ટ્રોય હો ગઈ, નષ્ટ હો ગઈ હૈ, કિસકે કારણ? સી કે કારણ, યાની કી સમુદ્ર મે બહોત સારા બડા સા તૂફાન આને કે કારણ ઉસકી શિપ ડિસ્ટ્રોય હો ચુકી હૈ. યસ, હી લિવડ અલોન ફોર મેની યર્સ ઓન એન આઈલેન્ડ. વો બહોત સારે યર્સ સે, બહોત સાલો સે અકેલા ઇસ આઈલેન્ડ પે રહેતા થા. હી લિવડ અલોન ફોર મેની યર્સ ઓન એન આઈલેન્ડ એન્ડ અલોડ ફોર કંપની. ક્યુંકિ વો અકેલા રહેતા થા, સિર્ફ રોબિનસન ઇસ આઈલેન્ડ મે અકેલા રહેતા થા, ઇસકે લિયે વો હરદમ ઇંતજાર મે રહેતા થા કે કોઈ ઉસકી કંપની કે લિયે કભી આયેગા, ક્યુંકિ વો બહોત સાલો સે અકેલા રહેતા થા. વન ડે હી ડિસ્કવર્ડ અ ફૂટપ્રિન્ટ ઓન અ સેન્ડ. એક દિન પતા હૈ ક્યા હુઆ, ઉસને અચાનક સે વહાં પે જહાં ઉસ આઈલેન્ડ મે રહેતા થા વહાં પે ઉસને એક ફૂટપ્રિન્ટ દેખા. ફૂટપ્રિન્ટ કા મતલબ પતા હૈ આપકો? યસ, યહાં પે આપ દેખ સકતે હો પેરો કે નિશાન. યસ, ઉસને એક દિન અચાનક સે ઇતને સાલો સે વો કિસી કી કંપની કી રાહ દેખ રહા થા, ઇંતજાર કર રહા થા, લેકિન અચાનક સે ઉસને એક દિન ફૂટપ્રિન્ટ દેખા. સો વન ડે હી ડિસ્કવર્ડ અ ફૂટપ્રિન્ટ ઓન અ સેન્ડ. સો નાવ ડિયર સ્ટુડન્ટ્સ, લેટ્સ
फाइंड आउट व्हाट ही डिड देन। तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारी आगे की स्टोरी अबाउट रॉबिनसन क्रूसो। सो लेट्स स्टार्ट अवर स्टोरी। वन डे व्हेन आई वाज गोइंग टुवर्ड माय बोट आई वाज सरप्राइज्ड टू सी द फुटप्रिंट ऑफ अ मैन ऑन द सैंड। एक दिन रॉबिनसन क्रूसो ने क्या देखा, एक दिन वो जा रहा था, उसकी बोट जो पता है ना डिस्ट्रॉय हो गई थी, यस, उस बोट की तरफ वो जा रहा था, तो अचानक से वो बहुत ही सरप्राइज हो गया। अरे वाह, क्या देखा उसने? ही सॉ अ फुटप्रिंट, पैरों के निशान देखे ऑन ऑफ मैन ऑन सैंड, किसी आदमी के पैरों के निशान, मैंने आपको दिखाए थे ना वीडियो में, यस, तो सैंड में उसने किसी मैन के पैरों के निशान देखे थे। आई स्टूड अमेज्ड, आई लिसन्ड, आई लुक्ड अराउंड मी, आई कुड नेदर हियर नॉर सी एनीथिंग। जैसे ही उसने पैरों के निशान देखे वो बहुत ही सरप्राइज हो गया, तो उसने क्या किया, वो जल्दी से इतना अमेज हो गया था, वो वहीं पे खड़ा रह गया और सुनने लगा कि क्या मुझे कुछ सुनाई देता है। शांत हो गया और सुनने लगा कि आजू बाजू में अराउंड उसके इस तरफ उस तरफ चारों तरफ देखने लगा कि क्या मुझे कुछ दिखाई देगा, क्योंकि फुटप्रिंट के निशान हो गए तो इट मीन्स कोई तो यहाँ पे है, राइट, ओके ओके। तो उसने क्या देखा, कोई नहीं था, ना ही उसे कुछ सुनाई दिया और ना ही कुछ उसे दिखाई दिया। इट मीन्स आई कुड नेदर हियर नॉर सी एनीथिंग। आई वेंट अप हायर टू लुक डाउन, आई वेंट अप एंड डाउन टू सोर, बट इट वॉज नो गुड। अब उसने क्या किया, ऊपर गया, नीचे गया, किनारों की तरफ गया, किनारे या इट मीन्स शोर, शोर इट मीन्स जो दरिया होता है, राइट, समुद्र होता है उसका किनारा, क्योंकि आइलैंड कहाँ पे होता है, उसकी चारों तरफ समुद्र ही होता है, चारों तरफ सी होता है और बीच में जो होता है उसे कहते हैं आइलैंड, तो उसकी चारों तरफ तो किनारे ही होंगे, राइट। तो वो ऊपर जाता है, नीचे जाता है, यहाँ वहां देखने के लिए इतना एक्साइटेड था कि उसे देखना था कि यहाँ पे किसके फुटप्रिंट है, राइट, यस। आई वेंट अप हायर टू लुक डाउन, आई वेंट अप एंड डाउन टू सॉर, बट इट वॉज नो गुड। आई कुड फाइंड नो अदर फुटप्रिंट बट दैट वन, सिर्फ और सिर्फ उसने एक ही फुटप्रिंट वहां पे देखा, एक ही पैर का निशान वहां पे था। आजू बाजू में कहीं पे भी, बहुत सारी जगह पे उसने ट्राई किया, लेकिन कहीं पे भी उसको दूसरा निशान देखने को मिला नहीं, ना ही उसे कोई आवाज आ रही थी, ना ही कुछ सुनाई दे रहा था, ना ही कुछ दिखाई दे रहा था, कुछ नहीं, नथिंग। अब तो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्ट बढ़ रहा है स्टोरी में, मुझे भी बहुत एक्साइटमेंट हो रही है, आगे क्या होगा, इट इज वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी, राइट चिल्ड्रन, यस। I could find no other footprint but that one. I went to it again to see if there were any more footprint and to tell if it had been my imagination. अभी उसको डाउट हो रहा है कि मैंने तो सारी जगह पे वापस गया, एक बार गया फिर अगेन वापस से जाता है वहीं पे और देखने की ट्राई करता है कि कहीं पे भी तो मुझे दूसरा फुटप्रिंट दिखाई देगा, एक ही पैर का निशान था, कहीं पे तो मुझे दूसरा निशान दिखाई देगा, लेकिन अब उसे डाउट हो रहा है कि मुझे ना ही कुछ दिखाई दे रहा है, ना ही कुछ सुनाई दे रहा है, नहीं, इतना फाइंड करने के बाद भी कुछ मुझे मिल नहीं रहा है, तो क्या ये मेरी इमेजिनेशन होगी, क्या मेरी ये कल्पना होगी, क्योंकि हम इमेजिन कर सकते हैं, क्योंकि जो रॉबिनसन क्रूसो है वो बहुत सालों से अकेला ही रहता था, कंपनी की फाइंड कर रहा था, क्योंकि अकेला ही रहता था, हम सबको कोई कंपनी की जरूरत होती है, फ्रेंड्स की जरूरत होती है, फैमिली की जरूरत होती है, राइट, तो ब्रदर सिस्टर कजन्स किसी की भी जरूरत होती है, लेकिन ये रॉबिनसन
क्रूसो तो आइलैंड में अकेला ही रहता था, क्योंकि ना ही आइलैंड में ज्यादातर क्या होता है, एनिमल्स भी नहीं होते हैं, बहुत ज्यादा एनिमल्स नहीं होते हैं। यस, क्योंकि वो चारों तरफ में जो सी होता है, राइट, समुद्र होता है, तो उसके कारण वहां पे कोई जंगल ऐसा नहीं होता है, सिर्फ वहां पे जो सी के रिलेटेड जो घास होती है और फिर थोड़े से ट्री होते हैं और बहुत ही पहाड़ी जैसा होता है, राइट। तो वहां पे कोई उसको कंपनी दे ऐसा कोई था ही नहीं, और जैसे ही इसने किसी मैन के फुटप्रिंट देखे तो उसकी तो एक्साइटमेंट की तो बात ही मत पूछो, इतना वो एक्साइटेड हो गया था, राइट। यस, अब उसको डाउट हो रहा है कि क्या वो मेरी इमेजिनेशन होगी, क्योंकि इतने सालों से मैं वेट कर रहा हूं, इट मीन्स शायद ये मेरी इमेजिनेशन भी हो सकता है। बट आई वॉज नॉट मिस्टेकन, फॉर देयर वॉज अ एग्जैक्टली द फुट, द प्रिंट ऑफ अ फुट, टो, हील, एवरी पार्ट ऑफ अ फुट। लेकिन ये मेरी बात इमेजिनेशन की नहीं है, he is telling that because there is a proper foot part, हर एक पार्ट प्रॉपर था, यानी कि जैसे कि फुट, एक पैर का ऐसे फुट प्रिंट ऐसे पड़ता है, तो आपने देखा होगा उसकी टोज, उसके फिंगर्स और उसकी हील सारी छप जाती है। ट्राई किया आपने, कर सकते हो? यस, ट्राई इट इन योर सैंड, जहां पे सैंड या मिट्टी है तो आप ट्राई करो, फुटप्रिंट जैसे ही छप जाती है। तो इसके लिए वो कहता है दिस इज नॉट माई इमेजिनेशन, राइट, बट इट इज नॉट माई मिस्टेक, मेरी गलती नहीं है, ये मेरी इमेजिनेशन भी नहीं है और ये मेरी गलती भी नहीं है, मिस्टेक भी नहीं है। वाई? बिकॉज इट्स एग्जैक्टली प्रिंट, ये तो प्रिंट ही है, बिकॉज ही कैन फाउंड अ फुट, ही कैन फाउंड टोज, एवरी पार्ट ऑफ द फुट, राइट। I could not imagine how it came here. मैं कल्पना भी नहीं कर सकता कि एक पैर का निशान कहां से ऐसे कैसे आ सकता है। क्या आप इमेजिन कर सकते हो ऐसे कैसे हो सकता है? क्या कोई एक पैर वाला कोई मैन होता है? कभी ऐसा कोई देखा है? और एक ही पैर का निशान है और दूसरा कोई निशान ही नहीं है, ऐसे कैसे हो सकता है? बहुत ही मिस्ट्री बढ़ती जा रही है, माइंड में बहुत सारे क्वेश्चन बढ़ते जा रहे हैं, स्टोरी भी बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग हो रही है। चलो आगे रीड करते हैं। आई स्टेड अ लॉन्ग टाइम थिंकिंग बट बिकेम मोर एंड मोर कंफ्यूज्ड। जितना ही ज्यादा सोचते जा रहे उतने ही ज्यादा रॉबिन्सन बहुत ही कंफ्यूज होते जा रहे हैं कि ये कैसे होगा, ये मिस्ट्री सॉल्व नहीं हो रही है। At last, I returned home very frightened, looking behind me, after me, every two or three steps, mistaking every bushes and tree to be a man. अभी उसने क्या किया? वो इतनी मिस्ट्री उसके पास हो गई थी, इतना कंफ्यूजन बढ़ गया था, बाद में वो थक गया था कि अब मुझे घर जाना चाहिए, आई हैव टू गो रिटर्न टू माई होम, अभी मुझे घर जाना चाहिए। तो वो डरा हुआ सा, थोड़ा सा डरा हुआ जाता है अपने घर पे, रिटर्न हो जाता है। लुकिंग बिहाइंड, यानी कि पीछे देखते हुए, लुकिंग बिहाइंड आफ्टर मी एवरी टू और स्टेप्स, टू थ्री स्टेप्स बढ़ता है, आगे पीछे ऊपर नीचे देखते जा रहा है, और झाड़ियों के पीछे, बुशेस यानी कि झाड़ी, बुशेस के पीछे देखते जा रहा है और फिर ट्रीज के पीछे देखते जा रहा है कि कहीं पे कोई तो मैन मुझे दिख जाएगा, क्योंकि फुटप्रिंट देखी है तो कोई मैन तो होगा ही है, ये मेरी इमेजिनेशन तो नहीं है। इट इज ट्रू दैट अ मैन, दैट इज अ फुटप्रिंट ऑफ अ मैन, राइट। तो कुछ तो दिखा। नेक्स्ट, व्हाट्स हैपेंड, लेट्स सी इट। व्हेन आई केम टू माई केव विच आई कॉल माई कैसल, यानी कि वो एक गुफा में रहता था, केव का मतलब होता है गुफा, वो गुफा में रहता था लेकिन वो अपनी गुफा को कैसल कहता है, यानी कि महल। यस, क्योंकि हम जहां पे रहते हैं हमारा घर हमारे लिए तो महल की तरह ही होता है, सेम एज इट इज ये रॉबिन्सन भी अपनी एक केव में रहता है लेकिन वो क्या कहता था, कैसल। यस, इट मीन्स महल, बड़ा सा महल। आई रैन इनसाइड इट एज इफ आई वॉज बींग केज्ड। आई डू नॉट रिमेम्बर वेदर आई यूज्ड the ladder or went in by
द होल इन द रॉक विच आई कॉल द डोर। यानी कि वो गुफा के अंदर इतनी जोर से जल्दी से दौड़ के चला जाता है कि वो उसे रिमेम्बर भी नहीं है कि उसने लेडर का यूज किया है, सीढ़ियों का, रॉक का यूज किया है, होल में कैसे गया है जिसको वो डोर कहता था, उसे कुछ याद नहीं है और कुछ रिमेम्बर नहीं है कि वो कैसे भाग गया अंदर डर के मारे, क्योंकि वो बहुत ही डर गया था, क्योंकि वहां पे वन ही फुटप्रिंट थी और कहीं पे कोई मिल भी नहीं रहा था। और कितना फाइंड किया लेकिन नाउ ही हैज वेरी कंफ्यूज्ड अबाउट दिस मैटर। आई रैन फॉर अ कोवर फास्टर देन एनी एनिमल कुड रन। कोई एनिमल इतना रन नहीं कर सकता उतना जल्दी मैं भागा था। हु इज टेलिंग दिस? रॉबिन्सन। रॉबिन्सन कहता है कि मैं इतना डर गया था कि मैं इतनी जल्दी से भाग गया। आई डिड नॉट स्लीप दैट नाइट। मैं उस रात सोया भी नहीं। द मोर आई थॉट अबाउट व्हाट आई हैड सीन द मोर अफ्रेड आई केम। जितना ज्यादा मैं सोचता जा रहा था उस बारे में, फुटप्रिंट के बारे में, उतना ही ज्यादा मुझे डर लगते जा रहा था। आई थॉट इट कुड बी वन ऑफ द सैवेजेस ऑफ द मेन लैंड हु हैड वंडर्ड आउट टू द सी इन अ स्मॉल बोट। ऐसा मैं सोचता हूँ, मुझे ऐसे सोचना आ रहा है, याद आ रहा है कि ऐसा सोचा जाता था पहले कि इतने बड़े महाद्वीप में कोई राक्षस जैसा, राइट, ऐसा कोई यहाँ पे आ सकता है, इस छोटी सी बोट में सवार होके आ सकता है और इस आइलैंड में आ सकता है, राइट, ऐसे वो सोचता है। लकीली आई वॉज नॉट ऑन श्योर दैट टाइम, बट वॉट इफ ही हैड सीन माई बोट। If he had seen the boat, he would have realized that someone lived on this island and would soon return with others to kill and eat me. यानी कि अब वो सोचता है कि जैसे ही इसने मेरी बोट देखी होगी यहाँ पे बाहर, तो उसने सोचा होगा यहाँ पे कोई तो रहता होगा, यानी कि उसकी जो नष्ट हो गई थी, डिस्ट्रॉय हो गई थी वो बोट, वहीं पे किनारे पे पड़ी हुई थी, तो ऐसा उसे लगता है कि इस बोट को देख के उससे ऐसा लगा होगा यहाँ इस आइलैंड में कोई रहता होगा, तो मुझे उसको मार के खाने को मिल सकता है। ऐसा कौन सोचता है? रॉबिन्सन सोचता है, राइट, ओके। एंड सो आई ले फ्रेगेंट फॉर मेनी डेज एंड मच कंफ्यूज्ड एंड बिगेन going out, but even now as I went forward I looked behind frequently because I was still very afraid. यानी कि वो इतना डरा हुआ होता है कि वो डर के मारे इतना कंफ्यूज भी था, डर भी लग रहा था उसे, और वो बाहर भी नहीं निकल सकता था, बाहर जाने इसको भी उसे डर लगता था, और कितना डरा हुआ था कि वो आज भी वो बाहर निकल नहीं सकता था। However, as I went about for 2 or 3 days and so nothing I become a little bolder, I decided to go down to the shore again. And exclaim the footprint once more. अब वो थोड़ा सा डर उसने निकाल के, थोड़ा बहादुर बन के वो सोचता है, 2-3 दिन के बाद वो सोचता है कि अब मुझे फिर से उस किनारे की तरफ जाना चाहिए, यानी कि नीचे उसकी गुफा से बाहर निकलना चाहिए और उस किनारे तक जाना चाहिए और देखना चाहिए उस फुटप्रिंट के बारे में, और जानकारी लेनी चाहिए कि क्या है, राइट, ओके। आई डिसाइडेड टू गो डाउन टू द शोर अगेन, एग्जामिन द फुटप्रिंट वंस मोर। आई डिसाइडेड टू मेजर इट विथ
माय ओन फुट मार्क। अब मैं सोचता हूँ कि मैं क्या करूंगी, यानी कि रॉबिन्सन क्या करेगा। वो सोचता है कि मुझे इसका एग्जामिन करना चाहिए और मुझे वहां पे जाना चाहिए और मेरे अपने फुटप्रिंट के साथ उस मार्क को कंपेयर करना है और देखना है, राइट? ओके। एज आई केम क्लोजर टू द फुटप्रिंट आई रियलाइज दैट इट कुड बी नॉट बी माय फुटप्रिंट बिकॉज आई हैड फुट अलोंग साइड दैट फुटप्रिंट। यानी कि उसने जैसे ही उस फुटप्रिंट के पास उसके नजदीक जाता जा रहा था, तब उसने रियलाइज किया कि नहीं, ये मेरा फुटप्रिंट नहीं हो सकता है। बिकॉज व्हाई? बिकॉज उसके पैरों के निशान कैसे थे? लॉन्ग साइड के थे, राइट? दैट फुटप्रिंट, उस फुटप्रिंट से उसके लॉन्ग थे थोड़े, राइट? इट सीम्ड लार्ज देन माय ओन, यानी कि वो जो फुटप्रिंट थे उससे लार्ज थे। माय फियर रिटर्न्ड, आई वेंट होम अगेन बिलीविंग दैट देयर वाज समवन देयर। अब फिर से वो डर गया क्योंकि उसके तो फुटप्रिंट थे ही नहीं। उसके फुटप्रिंट कैसे थे? उसके फुटप्रिंट तो अलोंग साइड दैट फुटप्रिंट एंड सीम दैट लार्जर देन माय ओन। मेरे से भी वो बड़े वाले फुटप्रिंट है, तो इसका मतलब मेरे फुटप्रिंट तो नहीं है। तो वो और ज्यादा डर जाता है और डर के मारे वो फिर से घर चला जाता है अपने कास्टल में, यस, जो केव में रहता था। माय फियर रिटर्न, मेरा डर वापस आ गया। इतनी ट्राई, दो तीन दिन ट्राई करने के बाद वो इतनी हिम्मत के साथ बाहर निकला कुछ एग्जामिन करने के लिए, कुछ देखने के लिए और फुटप्रिंट के बारे में और जानने के लिए, लेकिन फिर से वो डर जाता है। आई वेंट होम अगेन बिलीविंग दैट देयर वॉज समवन देयर। अब वो उसे फिर से डर लग गया कि हाँ, यहाँ पे कोई तो है। तो यहाँ पे हमारी ये स्टोरी कंप्लीट होती है। और फुटप्रिंट किसका था ये तो किसी को पता ही नहीं चला। डियर स्टूडेंट्स, हियर अवर रॉबिन्सन क्रूसो स्टोरी इज कंप्लीट, बट दिस स्टोरी इज टोटली मिस्ट्री। ये तो एक रहस्य बन चुकी है कि ये दूसरा फुटप्रिंट किसका था। रॉबिन्सन क्रूसो ने बहुत ट्राई की अपनी तरह से इस आइलैंड पे, यानी कि जहां पे वो रहता था वहां पे उसने बहुत ही ट्राई की कि वो किसका फुटप्रिंट है फाइंड करने के लिए, लेकिन वो फाइंड कर सका नहीं क्योंकि उसके पैरों के निशान से जो दूसरा पैर वहां पे जो फुटप्रिंट था वो कैसा था? बड़ा था, यानी कि उससे लार्ज, थोड़ी बड़ी साइज थी। तो उसके कारण वो फिर से डर गया और अपने घर वापस चला गया। तो ये स्टोरी तो यहाँ पे मिस्ट्री बन के ही रह गई है। तो रॉबिन्सन को भी पता नहीं है वो किसका फुटप्रिंट है और हमें भी नहीं पता है वो किसका फुटप्रिंट है। सो Here our story is complete. So now let's do more activities in this unit in next video. Thank you for joining us.